जैसे ये कमरे के अंदर दाखिल हुआ और दाखिल होने के बाद उसने देखा तो एक रोने की आवाज आ रही थी, कोई रो रहा था, आवाज बहुत तेज आ रही थी। उस आवाज के करीब वो शख्स बढ़ा, वो लड़का उस आवाज के करीब बढ़ा तो वहां कोई नहीं था। उसने सोचा ये शैतानी खलल है, लेकिन फिर आवाज आने लगी तो और करीब बढ़ा तो देखा कि वहां पर एक कालीन बिछी हुई है, लेकिन था कोई नहीं। कालीन हटाई तो कालीन हटाने के बाद क्या देखता है कि अंदर एक दरवाजा है। उसने दरवाजे को खोला, दरवाजा खोलने के बाद उसमें एक जीना था, उस जीने पर पैकड़ियों के राह नीचे उतरा। फिर उसके अंदर एक कमरा बना हुआ था, फिर उसमें भी एक दरवाजा था, उस दरवाजे को खोला, बहुत डर रहा था। डरते डरते उसके अंदर दाखिल हुआ तो क्या देखता है कि एक लड़की जो कि वहां पर उल्टी लटकी हुई है, बंधी हुई है, उसके बाल भी बंधे हुए हैं और वो चीख रही है, रो रही है। लड़की ने जैसे ही देखा कहा तुम कौन हो, यहाँ कैसे आए हो? उसने कहा मैं इंसान हूं, मैं यहाँ पर एक फूल तलाश करने आया हूँ